क्या आप जानते हैं एक ऐसे परिंदे के बारे में जिसका रिस्क अल्लाह ताला ने मगरमच्छ के मुंह में रखा है? तो चलिए बताते हैं। दरअसल इस परिंदे का नाम इजिप्शियन फ्लावर बर्ड है। ये परिंदा अपना खुराक मगरमच्छ के मुंह से हासिल करता है। वैसे तो मगरमच्छ के पास जाने से हर कोई डरता है, लेकिन ये परिंदा बेखौफ होकर मगरमच्छ के जबड़ों में बैठ जाता है। जब यह परिंदा आता है तो मगरमच्छ अपना मुंह खोल देता है। फिर यह परिंदा मगरमच्छ के मुंह और दांतों को बिल्कुल साफ कर देता है। दरअसल फ्लावर बर्ड मगरमच्छ के दांतों के बीच में फंसा हुआ गोश्त खाता है, इसलिए इसे मगरमच्छ का डेंटिस्ट भी कहा जाता है। हैरान करने वाली बात तो यह है कि मगरमच्छ चाहे तो 1 सेकंड में इस परिंदे को मार सकता है, लेकिन ऐसा नहीं करता है। और इस परिंदे का मगरमच्छ पर यकीन भी कमाल की है। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटला